यार होंडा ने मांगे दे पकोड़े दे खवा से मिठाई सी आए मैं होंडा के यार पांच में पैसे दे वे यार पकोड़े कहना से यार पूरे ना यार आनु यार तू आनो ते मनु से तू आन गेना पैसे दे और ना पैसे हैं पावन तू एक गेना कितने दे मुन्ने के लगे नहीं 200 पकोड़े की जावे यार हाजी साहब आए बैठे ना ना 200 दे देंगे दे आवी पानी बोतल पकोड़े सारे अरे ओ मुझे वो गरम जल्दी मैं दिया कि लात नहीं थी Oh no मैं बुद्धे कर चोरी पाओगे अंदर फिर मुन्ने आके मुन्ने को लोग ठेक सारे पकोड़े दे में आ गया रोज मेरा उम्र सारी दूसरा ठीक है मैं थोड़ा सुंगला हाय कितना दो तरी जे हफ्ते या दस आप मैं आप गरीब आगे मंडा अच्छा प्लीज बार पकोड़े को कह रहे मैंने सारे पैसे बंदी सी वाह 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 वाला ते उतरे दे जाना में जा दे ए मुन्ने दे पकोड़े लाख दिलाने दिल लंगड़े के पकोड़े कहने काय ना सने नाम आयो को शर्मा तो दिख रहा हेलो हेलो ओ बेल मजवार औरते लंगड़े की एंट्री मैं मेहमान से देने पंजरा थिया हां क्या अस्सलाम वालेकुम से वालेकुम ना सुन बस तू क्या करवा करे रे करे ये लगड़ा पकोड़ा सारे का कहन का ए मुन्ने दे पकोड़े ए रसादा ने बड़ा गा के थोड़ी जे मुफ्त पकोड़े चाल ना अच्छा बस वाला काहे रखने में चाल क्या निकाल मांगी तो पैसे का नहीं सो पाया वो के गंजर लंगड़े के हां हां साहब तू सोने बोले मकड़ा भाई को लगड़े में पकोड़े खवाने खाको पकड़ भाई को पकड़